ये देखिए जी, मेरे पास मोबाइल आया है, इसकी स्पीकर की आवाज़ ना बिल्कुल ही बंद हो गई है। एक साइड की चल रही है और एक साइड की बिल्कुल ही बंद हो गया, बिल्कुल स्लो आवाज़ आ रही है। अगर आपके मोबाइल का भी यही मसला आ रहा है, ये देखिए स्पीकर की आवाज़ बंद हो गई है, गिरा नहीं है या फिर इसके अंदर कोई मसला वगैरह नहीं हुआ, खुद ब खुद चलते ही इसकी आवाज़ बंद हो गई है, तो आप इस मसले को कैसे हल कर सकते हैं, ये सारा कुछ मैं आपको इसी वीडियो में बताऊँगा। ये देखें, ये सैमसंग का मोबाइल है, मेरे पास आया है, ठीक है। अभी ये थोड़ी देर पहले बिल्कुल ठीक चल रहा था, इसकी आवाज़ दोनों साइड पे आ रही थी। एक स्पीकर इसका ऊपर है और एक नीचे है, ठीक है। ऊपर वाले स्पीकर की आवाज़ आ रही है, बहुत स्लो आवाज़ है उसकी, और जो सा नीचे वाला स्पीकर है ना वो बंद हो गया, ठीक है। ये मसला आपने कैसे हल करना है, ठीक है। तो अगर वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियोस वगैरह आप लोगों के लिए लेके आता रहता हूँ जो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होती हैं। तो चलते हैं अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपने सबसे पहले क्या करना है, आपके पास कोई भी मोबाइल है, ज़रूरी नहीं है आपका सैमसंग का मोबाइल है तो ये वर्क करेगा, कोई भी आपके पास मोबाइल है, जस्ट ये होना चाहिए अगर आपका मोबाइल गिरा नहीं है या फिर उसके अंदर कोई पानी का या फिर इस तरह का कोई मसला वगैरह नहीं हुआ, ठीक है। अगर खुद ब खुद चलते चलते उसकी आवाज़ जो था बंद हो गई है या फिर स्लो हो गई है, तो आपने ये वाला ट्रिक आजमाना और आपका जो सा मसला 100% हल हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले आपने अपने मोबाइल की सेटिंग को ऑन कर लेना है, ठीक है। तो अपने मोबाइल की सेटिंग को मैं ऑन कर लेता हूँ। इधर से आपने ये देखे साउंड एंड नोटिफिकेशन पे आपने आ जाना, ठीक है। इधर पे आके आपने सबसे पहले वॉल्यूम को चेक कर लेना, ठीक है। ये देखें, वॉल्यूम को आपने चेक कर लेना। ये देखें, ये सारा कुछ, ये वॉल्यूम हमारा फुल है। किसी टाइम ऐसा भी होता है इधर से वॉल्यूम जो सा हमारा कम हो जाता है, उसकी वजह से भी आवाज़ स्लो आती है, ठीक है। ये देखें, ये मीडिया का वॉल्यूम है, ये अगर स्लो हो जाए तो हमारी वीडियोज़ की बहुत ज़्यादा स्लो आवाज़ आएगी, ठीक है। ये सारा कुछ फुल है, फिर भी हमारी आवाज़ जो देखें बिल्कुल नहीं आ रही, ठीक है। ये चीज़ आपने सबसे पहले चेक कर लेनी है। ये वाला मसला हमारा नहीं है। बैक आ जाते हैं, फिर भी आपके मोबाइल की आवाज़ स्लो आ रही है, तो आपने सिंपल क्या करना है, आपने अपने मोबाइल को एक दफ़ा रीस्टार्ट कर लेना, ठीक है। एक दफ़ा बंद करके आपने इसको ऑन कर लेना, ठीक है। तो मैं इसको बंद करके ऑन कर लेता हूँ। नहीं जी, मैं अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कर रहा हूँ। अब ये ऑन होता है तो फिर एक दफ़ा मैं आपको चेक करवाता हूँ फ़र्क आया या फिर नहीं आया, हमारा जो सा ट्रिक है वो काम किया है या फिर नहीं किया, ठीक है। ये ऑन होता है तो मैं आपको चेक करवाता हूँ। ले जी, हमारा मोबाइल जो सा रीस्टार्ट हो गया, मैं इसको ऑन करने लगा हूँ। 774। अब मैं एक दफ़ा अपनी वीडियो को प्ले करके देख लेता हूँ कि हमारी जो सी आवाज़ आ रही है या फिर नहीं आ रही है, अभी भी वर्क कर रहा है या फिर नहीं, ठीक है। तो मैं टिकटॉक को ही ऑन कर लेता हूँ। ले जी, ठीक है। ये देखें, 2025 जो मेरे पास सख्त टाइम था, मुफ्ती तारिक मसूद साहब हो या कोई और मुफ्ती हो, मैं नाम नहीं ले रहा, ठीक है। ये देखें जी, हमारा जो सा स्पीकर का मसला आ रहा था वो हमारा हल हो गया है। उम्मीद है आपको वीडियो की समझ आ गई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है इसे लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।